first. Who behind the success? Of our staff. I promise you. Let's start the program by felicitating our chief guest, sir. My name is Chao Srita Sinkai, and I will be hosting this program. This program is for felicitating to the achievers of Government Higher Secondary School Mahadevpur students in second state level Mukhya Mantri Champion 2023. Fortunately, it's my proud privilege to inform you that our school, Government Higher Secondary School, was adjudged the top in the district. So this kind of program is being organized in our school under the guidance of our vice principal, sir. They have excelled, they have shown their best in different occasions. But this type of arrangement, of course, though slightly delayed, but for the first time. So henceforth, under the guidance of our VP, sir, I think this will be happening in the days to come also. So with this, I will not say much. Let's see and put our hands together to see. We are having a different types of program yet to come. Also, we are having a cultural short bonanza also. So do enjoy that. So with these words, first of all, lastly, I would like to welcome all to this program. The program is being sponsored by our MLA madam. Though she is out of the station, otherwise, she doesn't understand. Maina Jodi, 200 meter race, first position in a state, and 4x200 meter relay race, second position. Theory, 12 signs, discus throw, second position. Is that? Samudra Moran in 4x100 meter relay race, second position in a state level. Please come. Mr. Samudra Moran. Next, Mr. Jorat Moran, 4x100 meter relays, second position in state level. Nitumani Sonwal, 400 meter race, second position in state level.
Miss Bharati Sonowal. She is first position in a state holder in long jump as well as 4x100 meter relay race in girls. Last time she also participated from our school in national event. Aur ek baar. The next participant is Miss Pooja Saikia. She is in 400 meter 40 by 100 meter relay race first position. Next, Miss Kami Payan. In short term, she is first position holder in state level as well as in 4 by 100 meter relay race. So in two events, she is first in state level. Jeevan Rawa sir. Facilitator Miss Leena Mani Moran. She is first position holder in 4 by 100 meter relay race. Miss Lulu Degri. She is first position holder in state level in elocution. Meenakshi Niyog. Point competition she has participated and also she has active good in right competition. So I take this opportunity to announce that our high secondary school Mahadevpur मेडल लेवल में सबसे आगे अरुणाचल में बहुत दूर पीछे सामने कोई नहीं है कोई नहीं सामने छह गोल्ड सिक्स गोल्ड पाए हैं हम लोग एक्सेल है सिक्स गोल्ड बाकी जब 26 डिस्ट्रिक्ट पार्टिसिपेट कर चुका है आया हुआ स्टेट लेवल में उसमें से कोई एक डिस्ट्रिक्ट में वो सारे हाई सर्विस गुड से उसमें किसी को एक मिला होगा किसी को नहीं मिला इस तरह का है लेकिन आउट ऑफ ऑल दीज हायर सर्विस गोल्ड्स हमारा स्कूल बहुत दूर है बहुत दूर अच्छा मैं इसलिए माइक पकड़ा गया है आई टेक दिस माइक टू ऑनर टू फेलिसिटेट नन अदर देन द मैन हु बिहाइंड दिस सक्सेस ही इज नन अदर देन आवर फिजिकल एजुकेशन टीचर मिस्टर यू के सिंह प्लीज प्लीज आपका कैसे छोड़ा मैं अब तो छोड़ नहीं पाएगा यू आर द बैकबोन सर मैं रिक्वेस्ट करूंगा ये सी सर प्लस प्लीज चिंदस एवरीबॉडी स्टैंड अप स्टैंड अप स्टैंड अप एवरीबॉडी स्टैंड अप स्टैंड अप हां यू आर बैकबोन थैंक यू सो मच थैंक यू सर पूरा अरुणाचल में डिस्ट्रिक्ट वाइज नामसाई वाज़ द सेकंड बट द आइसिंग ऑन द केक इज स्किल वाइज अगर हम काउंट करें तो आपका स्कूल हमारा स्कूल सबसे टॉप परफॉर्मर है ऐसा है तो दिस इज अ वेरी गुड न्यूज स्कूल अथॉरिटीज ने ये फेलिसिटेशन फंक्शन रख के आई बिलीव यू हैव डन अ ग्रेट जॉब इन एनकरेजिंग द स्टूडेंट्स और आपको पता ही है जो हमारा हेल्थ सही रहेगा हेल्दी बॉडी में ही हेल्दी माइंड रहता है
तो स्पोर्ट्स को करिकुलर एक्टिविटीज अ वेरी इंटेग्रल पार्ट ऑफ फॉर्मल एजुकेशन दिस डेज। तो वो आप जो फील्ड में आप एक्सेप्ट करेगा दे विल आइडेंटिफाई सच इनोवेटिव एरियाज ऑफ स्पोर्ट। एंड नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट ईयर आई वुड वांट टू सी मोस्ट ऑफ यू हु आर सिटिंग डाउनस्टेयर। अगला बार जब टूर्नामेंट होगा आपसे जो जितना नंबर्स होगा मैं चाहता हूं कि आप लोग विनर्स बन के स्टेज में बैठे थे, ठीक है? तो इस बार इतना है तो अगला बार इतना विनर्स बनो आप लोग, बहुत सारा नंबर्स में विनर बन जाओगे, हम लोग नीचे बैठेगा, विनर्स का तो ऊपर बैठा नहीं है, हम लोग नीचे बैठेगा, आप लोग ऊपर बैठिए। आई वंस अगेन कंग्रेचुलेट ऑल द विनर्स एंड स्पेशली द टीचर इन चार्ज हु हैव नर्चर्ड ऑल द विनर्स। जैसे अवैश सर ने बताया है उसका गाइडेंस में आप लोगों को इतने विनर्स दिया है, और आप सभी को स्कूल अथॉरिटीज को स्कूल को सब स्टूडेंट्स को मैं एक बार फिर कंग्रेचुलेट करता हूँ। थैंक यू। And my dear beloved students, led by a very energetic, dynamic vice principal Sri Nayar sir, then our most beloved PET sir Sri Uttam Kumar Singh sir, we have a band of boys and girls who are wearing silver laurels on their head today. They are the shining head, they are the stars, those who give an example before us that in the days to come we also can achieve something great whatever the difficulties, the hardships come. And most of all in the field of sports and other extracurricular competitions. To know that UK Singh sir is one of the most dedicated teachers of whole of Arunachal. My dear beloved students, I humbly request all of you to stand up and give a big clap for UK Singh sir. Please stand up. Okay, please. I'm really delighted that this institution has one of the most dynamic educators of our times in Arunachal Pradesh. He is none other than our vice principal. With his commanding voice, with his example, and with his discipline, with his punctuality, he also is adding fire to our energy. So thank you, sir, for whatever you are doing for our children here. And as head of the schools of this block, I am really indebted to you, sir. Thank you, sir. Then, led by UK Singh, DK Singh, sir, we have another team of teachers, those who are always behind you. Maa Pitaji se poocho, inka seena kitna chowda ho raha hai. आंखों में खुशी के आंसू हैं और किसके लिए हैं? आप सबों से भी यही अनुरोध करता हूं, आदेश नहीं दे रहा हूं। अभी सर येसी सर बोल के गए, कल उनको नीचे बैठाना है, आपको यहां बैठाना है। अगर यूके सिंह सर ना होते तो हमारे प्यारे बच्चे आज यहां राज्य स्तर पर सफलता ना प्राप्त। Thank you.
सबसे पहले तो मैं हार्दिक का माँ हूँ, हार्दिक संभाल का, और सर मेरा दोनों बेटी है, ये हाई सेकेंडरी स्कूल में ही पढ़ता है सर। हम लोगों ने ये सभा का आयोजन किया और हम लोगों को इतना सम्मान से बुलाया, तो हम उसके लिए आप सभी सर लोगों को, मैडम लोगों को मेरा तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद सर। सबसे पहले तो हम लोग बच्चे लोग को मैं बोलना चाहती हूँ कि हमारे माँ पिताजी को सीख जवान देंगे, सबसे बड़ा होता है तो सिर्फ गुरु लोग को स्कूल में हम लोग भेजते हैं, तो माँ पिताजी को छोड़कर गुरु ही आप लोग का एक मंदिर का भगवान है, तो कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, आप लोग भी कोशिश करें। Grateful to my school for giving us so many opportunities to develop our skills and talents. I am really happy and proud to say that our district got the runner-up trophy. Many times my friends used to ask me like, OMG, you can speak for so long in the public and how do you do this? Well, to be honest, I used to feel nervous, but what's the wise man say? डर के आगे जी है, सुने हम सभी ने, तो चलो डर के आगे जा कर देखते हैं। बुरे से बुरा क्या होगा वो तो हम सोच लेते हैं, मगर अच्छे से अच्छा क्या हो सकता है वो क्यों नहीं सोचते। Well, keeping this in mind, you two can perform well. Lastly, I would like to thank our VP sir for this wonderful program to celebrate our winners. And I guess this is the first time we're having this kind of programs. I believe this kind of programs will encourage and motivate us to do much better in our upcoming days. And thank you, the audience, for listening to me so patiently. Thank you. If you ask somebody who will be the most happiest person today, सबसे ज़्यादा खुशी महसूस करने वाला हमने कौन है? आप पूछने से ये सबसे पूछने से ये मैं दावा करूंगा ये सबसे आगे मैं हूं। I feel I am the happiest person. Really, I'm speaking from the core of my heart. क्योंकि इतना सारे अवार्ड्स, 6 golds, 3 silver हमारा हायर सेकेंडरी स्कूल हर भर का बच्चा लोग लेके आए हैं स्टेट लेवल कॉम्पिटिशन से, उससे ज्यादा क्या होना चाहिए ना? का दिन अपनों का दिन है, सेलिब्रेशन का दिन है। वी हैव गॉट एवरी राइट, वी हैव गॉट एवरी अपॉर्चुनिटी टू सेलिब्रेट दिस ब्यूटी ऑफ दिस टुडे। चिल्ड्रन, इट टेक्स लॉन्ग टाइम, आई रिपीट, इट टेक्स लॉन्ग टाइम टू अचीव ए बिग थिंग, टू अचीव ग्रेट थिंग। इन ऑर्डर टू अचीव ग्रेट थिंग, इन ऑर्डर टू अचीव बिग थिंग, यू मस्ट हैव continuous effort, hard work, determination, perseverance, ये सब का एक combination है आपको जीत का तरफ लेके जाएगा। Winners are not born in a day, successful people are not born in a day. आपका living examples यहां में बैठा हुआ है, 13 बच्चा खिलाड़ी के रूम में। If I ask them कितना दिन प्रैक्टिस किया स्टेट लेवल चैंपियनशिप को हासिल करने में, वो बोलेगा सर राइट फ्रॉम वेरी बिगिनिंग बचपन से दौड़ रहा है, कामी पाइन बचपन से दौड़ रहा है, लुलु देवरी बचपन से फीस दे रहा है, गवर्नमेंट हर संदेश महादेवपुर अभी हम लोग अरुणाचल में सबसे टॉप में है इन द फील्ड ऑफ को करिकुलर एक्टिविटीज, बट हम लोग में एक कमी बाकी है, क्या है बोले तो? यस, रिजल्ट्स, एकेडमिक परफॉर्मेंसेस। तो मैं आपसे एक सलाह दूंगा, जितना एंथुसियाज्म, जितना हार्ड वर्क, जितना डिटर्मिनेशन, जितना परसिवरेंस, जितना एफोर्ट आप गेम्स स्पोर्ट्स जितने में आप दिखाया है, उतना ही एफोर्ट, उतना ही हार्ड वर्क, उतना ही डिटर्मिनेशन, उतना ही परसिवरेंस आप एग्जामिनेशन में भी दिखाओ ना, क्या प्रॉब्लम है? सालों से इयर्स ऑफ इयर्स दे हैव गॉन थ्रू प्रैक्टिस, आप लोग भी उस सेम स्पिरिट को लेकर के विद द सेम स्पिरिट आप एग्जामिनेशन को फेस कर लो, मेरा दावा है एक भी बच्चा फेल नहीं होगा।
अभी हम लोगों का एंड ऑफ सेशन है, हम लोग काफी अपना प्रयास कर रहे हैं सभी दिशाओं में बच्चों का डेवलपमेंट हो, जिसमें हम लोग जानते हैं कि हमारे बच्चों में बहुत टैलेंट है। आज के प्रोग्राम से हम एक और मैसेज बच्चों को सभी को देना चाहते हैं कि अभी एग्जामिनेशन सामने आ रहा है, प्री बोर्ड एनुअल एग्जामिनेशन होने जा रहा है, अच्छे से पढ़ाई करें। और जो इस सेशन के एंड में जो हमारा रिजल्ट आएगा फ्रॉम क्लास 9 to 12, मैं चाहूंगा कि हमारा स्कूल अथॉरिटी एकेडमिक परफॉर्मेंस के लिए भी बच्चे को जो उसमें अच्छा परफॉर्म करते हैं, सभी बच्चे अगर अच्छा करते हैं तो हम सभी को डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन एकेडमिक परफॉर्मेंस को लेकर के जो हम लोगों का अरुणाचल में डिप्राइव हो रहा है, डाउन हो रहा है, इसको प्रमोट करने के लिए कोशिश कर रहा है। सबसे पहले मैं ऑनरेबल MLA मैडम को थैंक्स करना चाहूँगा स्कूल कम्युनिटी की तरफ से कि उन्होंने आज के प्रोग्राम में जो फाइनेंशियल सपोर्ट किया है, तो ऑनरेबल मैडम को हम लोग थैंक्स कहते हैं। और स्कूल कम्युनिटी के तरफ से बाकी जितने भी लोग हैं, डायरेक्टली इनडायरेक्टली ऑफिसर्स, ESC सर जो फर्स्ट टाइम हम लोगों के स्कूल में विजिट किए हैं, इस प्रोग्राम को विटनेस किए हैं, और जो भी लोग इसमें स्पॉन्सरशिप किए हैं, अपना कंट्रीब्यूशन दिए हैं, उनको थैंक्स। हमारे वाइस प्रिंसिपल सर जो कि इस प्रोग्राम को लेकर के मेन इन्हीं का कंट्रीब्यूशन है ऑर्गेनाइज करना, आज इसको जो भी जहां हम लोगों को जरूरत था, जैसे था लास्ट 2 डेज हॉलीडेज था, फिर भी सर ने इनिशिएट किया और हम लोग बहुत कम समय में इस प्रोग्राम को लेकर के आज जो किए हैं, इसके लिए वाइस प्रिंसिपल सर को थैंक्स। अच्छा लगा तो इसको जरूर आप शेयर कीजिएगा, साथ साथ यदि अभी तक आप लोग सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को वो भी कर दीजिएगा। थैंक यू सो मच।